भाई अगर गलती से ये वीडियो आपके पास आ गया भाई तो अपने छोटे भाई समझकर 10 सेकंड मेरे बात को सुन कर जाना भाई। भाई अगर इसी वीडियो में आपका सगा भाई रहता तो आप उसे सपोर्ट नहीं करते, जरूर करते भाई, और उसका वीडियो को लाइक करते, शेयर करते और कमेंट भी करते भाई। तो मैं भी तो आपका छोटा भाई ही जैसा हूँ ना भाई, तो मुझे सपोर्ट नहीं कर सकते भाई। तो भाई इतना मेहनत कर रहे हो भाई, अगर ना सगा मतलब भाई नहीं है तो क्या हुआ, अगर ना दिल से भाई मानोगे ना भाई तो हर एक इंसान भाई बनने के लिए तैयार रहता है भाई। तो क्यों करते भाई, मैं भी मेहनत कर रहा भाई, मुझे भी एक बार सपोर्ट कर दो भाई, अपने छोटे भाई समझ कर यार, प्लीज भाई, दिल से रिक्वेस्ट है भाई।